अल्लाह की मोहब्बत और इंसान की मोहब्बत में बहुत फ़र्क है। आप सारी ज़िंदगी किसी इंसान की जी हुजूरी करो, लाखों एहसान करो, मगर एक ख़ता और एक गलती आपके सारे एहसान, सारी चाहत इंसान पल भर में भूल जाता है। मगर अल्लाह तो वो ज़ात है, लाखों गुनाह हमें एक नेकी उसे पसंद आई तो वो हिदायत की तौफीक देता है। अल्लाह दिल की नीयत देखता है। ज़मीन और आसमान भर दो गुनाह से, मगर एक कतरे आंसू के बदले वो सारे गुनाह माफ़ कर देता है। और अल्लाह कहता है, ऐ आदम की औलाद, मुझे तुझसे प्यार है, मेरे हक की कसम, तू भी तो मुझसे प्यार कर।